दोस्तों ये है पीसी कोर i9 14900 के प्रोसेसर Z790 मदरबोर्ड के साथ और ये पीसी है कैलाश हाई के लिए और ये जाएगा गुजरात। चलिए मैं आपको इस पीसी की जानकारी आपको संक्षिप्त में देता चलूं तो अंदर आप देख पा रहे हो कि पीसी काफी जबरदस्त है। Z790 मदरबोर्ड 14900 के प्रोसेसर, DDR5 रैम 32GB और एक 12GB का ग्राफिक कार्ड, बड़ा वाला CPU कूलर डबल टावर में और 750 वाट की सप्लाई, 2TB की हार्ड ड्राइव, 500GB SSD लगा करके इस मशीन को ऐसा बनाया गया कि दुनिया का कोई भी वीडियो एडिटिंग का सॉफ्टवेयर आप इस पर डाल करके बहुत ही बेहतरीन तरीके से काम कर सकते हैं। उम्मीद करता हूं दोस्तों कि ये पीसी आपको पसंद आई होगी और इस तरीके का पीसी अगर आप भी बनवाना चाहते हैं और वीडियो एडिटिंग के काम में चार चांद लगाना चाहते हैं तो आपको यहां पे मेरा नंबर दिखाई दे रहा होगा, व्हाट्सएप या कॉल करके पूरी जानकारी ले सकते हैं और पीसी बनवा करके घर बैठे मंगवा सकते हैं।